जब एक मोमिन पर कोई तकलीफ आती है तो अल्लाह ना सिर्फ उसके गुनाहों को माफ करते हैं बल्कि अल्लाह ताला उसके दर्जात भी बुलंद कर देते हैं। बाज़ औक़ात उसके लिए दीन में आने के बाद मुश्किलात ज़्यादा बढ़ जाती हैं, लेकिन अगर वो दीन पे कायम है, अपने रब को राज़ी करने की जुस्तजू और कोशिश कर रहा है और उसके लिए मुश्किलात पैदा हो रही हैं, ये तो अंबिया की सुन्नत है, यही तो अंबिया का काम था। कुरान मजीद में अल्लाह ताला क्या कहते हैं, वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र। जब आप हक पे चलेंगे, उसकी तलकीन करेंगे तो उसके साथ सब्र तो करना पड़ेगा। तो मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला की तरफ से हिकमत है और कई दफ़ा ये अल्लाह की तरफ से इनाम